योद्धाओं, हर कोई एक एक अंडा उठाओ, उसके अंदर एक छुपा हुआ गिफ्ट है। जो भी निकलेगा वो तुम्हारा इनाम होगा। तैयार हो बॉस, सब? हम सब तैयार हैं। सोफिया, तुम पहले जाओ, अंडा तोड़ो। इसमें एक नोट है। बॉस देखिए ना, मैं कैसी लग रही हूँ? मुझे तो ये बहुत पसंद आया। तुम बहुत अच्छी लग रही हो सोफिया। अब अगला कौन आना चाहता? लिली, अब तुम्हारी बारी। बॉस, मैं तो कब से इंतजार कर रही थी। मैंने अंडा तोड़ा, इसमें भी नोट है। लिली, इस नोट का मतलब है तुम्हें ये गिफ्ट मिलेगा। वाह, ये तो परफ्यूम है। इसकी खुशबू कितनी प्यारी है। निक, अब तुम्हारी बारी। ओह, इसमें भी नोट है। निक, इसका मतलब है तुम्हें ये सारा खाना मिलेगा। तुम्हें अगले चैलेंज में बुलाया नहीं जाएगा क्योंकि किसी ने मेरे वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।